अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? ठीक हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे जी। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो दोस्त मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। आपको अच्छे अच्छे वीडियो दिखाएंगे। आज हम सर आपको ले चलते हैं जी खलाबट टाउनशिप। उसके करीब ही दरिया है, लांचे वगैरह हैं, किश्तियाँ हैं, बोट वगैरह वहाँ चल रहे हैं। वो आपको दिखाएंगे। आप हमारे साथ रहें। और बड़ी झील है काफ़ी, तो ख़ुद आप देख लेंगे, देखेंगे। बहुत अच्छी, बहुत प्यारी जगह है। हमारे साथ रहें जी। ये अपने फैमिली है, टूर है। ये गुजरांवाला से आए हुए लोग हैं और ये अभी इस कश्ती पे सवार हो रहे हैं। इस साइड से हम लोग आए हैं। ये अपनी सामने हमारी गाड़ी खड़ी है और ये पीछे का इलाका जो है ये खलाबट टाउनशिप। और फिर थोड़ा सा इस तरफ आओ तो ये हरीपुर का इलाका है। इस टीले पे हम लोग इस वक्त खड़े हैं। शाम का टाइम है, सूरज ढलने को है। बहुत ज़बरदस्त व्यू है ये। अगर कोई भी यहाँ पे आना चाहे तो अल बुराक टूरिज़म से रब्ता कर सकते हैं, अब्बास भाई से। अब्बास भाई आपको ये सारा टूर करवाएंगे। ये अल बुराक टूरिज़म की तरफ से मुखातब हैं। अल बुराक टूरिज़म से इसको अब्बास भाई विलेज करते हैं। और अभी हम लोग ये नरवेरा झील में है। ये इस पीछे साइड को, ये अब जिधर को ये अभी व्यू नज़र आ रहा है, इस तरफ हरीपुर है। अभी हम ही हरीपुर के साइड से आ रहे हैं। और ये इस साइड पे जो पहाड़ नज़र आ रहा है, इसके बैक साइड पे दरबंद का इलाका है। और ये सामने इसको चांदनी चौक कहते हैं, इस एरिए को। क्योंकि यहाँ पे आप जाओगे तो आपको किरपियाँ और दरबंद और ये टूरगर का इलाका नज़र आएगा। इस साइड को आप नीचे को हो जाएँ तो आपको तरबेला डैम जो है, सीरीकोट और गाजी का इलाका आएगा। ये पीछे के साइड को आता है अपना हरीपुर आता है। बहुत ज़बरदस्त इंजॉय और आउटिंग हो रही है ताहिर भाई के साथ। ताहिर भाई गुजरांवाले से हैं और ये अपनी फैमिली लेके आए हुए हैं। ये अपने हमारे पुराने दोस्त हैं मेरे। ये एक और बात जा रही है और ये मेरे ख्याल से कोई हंटर है, कोई हंटर नज़र आ रहा है मुझे।